Yes, now our first unit is data handling using pandas. So we will learn today introduction to Python library. So library file, Python library file pandas. We will learn today data structures in pandas. Two type of data structures is there in your syllabus, series and data frame. So today we will learn series, creation of series from NDArray, dictionary, scalar value, mathematical operations. So these we will do tomorrow. Today we will learn only creation of series from NDArray, dictionary and scalar value. So we will start. First thing is you will open command prompt, and in that command prompt I have already installed, but in your computer it is not installed, so you have to install here pip install pandas. If you are using IDLE, you will write here pip install pandas. Otherwise, I am using here Anaconda Jupyter or Spider. If you are using, then you don't have to install. Clear? It is already installed. So pip install pandas, I have already installed, so it will not install now. It will show here the version error. Alright, so you install pandas first. And if you are using NumPy, like NDArray also you are using here. So in command prompt you will write pip install NumPy. For this you will require NumPy. Clear? If you are using IDLE. Now today I will show you in Jupyter. So in Jupyter already it is installed. So I don't have to write here pip install pandas or pip install numpy. Directly I will write here import pandas and I will use it, or import numpy and I will use it. So we will start with this. So let us go through the theory part first. Now, so series we are doing today, data structures. Now why we are learning, what is the use of this afterwards, these things you have to understand first. Whenever we are learning anything, why we are learning it. So this is used for data analysis. Now what is data analysis? Whenever we do our work, any task we start, we do the analysis and then we start our work. Like here it is written, what is pandas? Pandas is an open source Python library. Open source means the source code is open to you. Python library, it is a library of Python, providing high performance data manipulation. So in this you can manipulate the data, and analysis tool. So it is the best data manipulation and analysis tool using its powerful data structures. The name pandas is derived from the word panel data. Panel data, so here pandas, like that they have given panda. Clear? PANDA they have given the name. And econometric from multidimensional data. In 2008, developer Wes McKinney started developing pandas when in need of high performance flexible tool for analysis of data. Prior to pandas, Python was majorly used for data merging and preparation. So only previously we were just storing and we were creating the table, or only we were using list and all those things. But now after using pandas, this is the best analysis tool. It had very less contribution towards data analysis. So previously without pandas you cannot do data analysis. So here we will do the data analysis using pandas. Pandas solved this problem. Using pandas we can accomplish 5 typical steps in the processing and analysis of data regardless of the origin of data. Load, we will load the data, prepare, manipulate, model and analyze. So all these 5 typical steps in the processing we will do. Python with pandas is used in a wide range of fields including academic and commercial domains, including finance, economics, statistics, analytics, etc. So in many fields we are using pandas these days for data analysis. Now key features of pandas are fast and efficient data frame,
object with default and customized indexing, tools for loading data into in-memory data objects from different file formats, data alignment and integrated handling of missing data, reshaping and pivoting of data sets, label-based slicing, indexing and subsetting of large data sets, columns from a data structure can be deleted or inserted, group by data for aggregation and transformation, high performance merging and joining of data, time series functionality. So these all are the key features of pandas. Clear? Now till now, how much you have understood why we are learning pandas? First thing is, what is pandas? Second is all the advantages of pandas, or in future where you will use pandas. And third is all the features of pandas. So anybody who can explain me what is pandas, or what are the key features of pandas and why we are learning this topic? That means in future where you will apply it and how you will apply it and how it will be beneficial to you. Anybody? Anybody who can explain it? Pandas kya hai? Hum kyun padh rahe? Panda is a software library written for the Python programming language or for data manipulating and analyzing it. In future, how it will be beneficial to you? For analysis of data. How analysis of data is beneficial to you? कैसे वो तुम्हारे काम आएगा, कहाँ काम आएगा, क्यों करेंगे हम एनालिसिस, क्या फायदे हैं उसके, क्या एडवांटेजेस है? कोई भी काम जब शुरू करते हो, जब तुम इलेवेंथ में आए या ट्वेल्थ में आए, तो तुमने क्या किया? सबसे पहले तुमने पूछा कि इन फ्यूचर विच ऑल सब्जेक्ट्स विल हेल्प यू, or whatever you want to take. Suppose you want to go for BCA or BBA or any stream, you might have asked or you might have got the information from somebody that these are the streams and I want to do BCA or BBA, or I want to do some commerce jobs, or any type of line I want to select. So you have done some analysis of the subjects which you should take, or you might have asked somebody, or you have got some information or data from your parents that you take this subject and it will be beneficial to you in this way, or you can in future these all things you want to, suppose you have taken economics, you have taken maybe political science or geography or history, so in future you want to use it in which all fields and which all jobs, which are the different type of branches which you can take in future. So all these data analysis you have done and then you have selected your subjects. Clear? कोई भी काम जब हम करते हैं, कुछ भी काम, जैसे अभी 12th का पढ़ाई करना शुरू कर रहे हो, तो सबसे पहले 12th के पढ़ने से पहले तुमने क्या पूछा, मैडम हमको कौन सी बुक खरीदनी है? तो ये जो है मार्केट में कितने बुक्स हैं, ये तुमने क्या किया, डेटा एनालिसिस किया. डेटा क्या है कि ये सारे डेटाज हैं, जैसे मार्केट में अभी इंफॉर्मेटिक्स प्रैक्टिसेस के कौन कौन से बुक्स हैं, सुमिता अरोरा की बुक है, प्रीति अरोरा की बुक है, एनसीईआरटी बुक्स अवेलेबल है, ठीक है. तो ये हमने डेटा एनालिसिस किया कि इतने सारे बुक्स मार्केट में अवेलेबल हैं, सपोज 10 टाइप के 10 डिफरेंट पब्लिशर के बुक्स अवेलेबल हैं. अब जब हम खरीदने जाएंगे, उसके पहले हम क्या करेंगे, किसी से पूछेंगे कि हमको कौन सी बुक खरीदनी है, ठीक है, या तो शॉपकीपर से पूछेंगे, या टीचर से पूछेंगे, या हम एनालिसिस करेंगे, नेट में जाएंगे, गूगल सर्च करेंगे कि कौन सी बुक जो है वो फ्यूचर में अच्छे से हम उसको समझ सकते हैं, उसको पढ़ के. तो ये तुमने क्या किया, डेटा एनालिसिस किया. सारे डेटाज ऑलरेडी किसी ने तुमको प्रोवाइड किया कि 3-4 बुक्स अवेलेबल है इस सब्जेक्ट के, और हमको ये बुक ज़्यादा अच्छा रहेगा,
इस बुक में थ्योरी अच्छा है, इस बुक में क्वेश्चन आंसर्स अच्छे हैं, इस बुक में 5 साल के सॉल्व क्वेश्चन पेपर्स है, तो ये क्या कर रहे हो तुम? डेटा एनालिसिस कर रहे हो, ठीक है? उसके बाद फिर जाके तुमने एक बुक खरीदा, और नहीं तो क्या होगा, तुम एक बुक खरीदोगे, कोई बोलेगा अरे ये बुक अच्छी नहीं है, वो वाली बुक अच्छी, फिर जाके दूसरी बुक खरीदोगे, फिर कोई बोल देगा नहीं नहीं ये वाली नहीं, तीसरी वाली अच्छी है। तो ये क्या हो रहा है, तुम टाइम वेस्ट कर रहे हो। कोई भी काम जब हम करते हैं, पहले हम सबसे पूछ लेते हैं और उसके बाद हम उस काम को करते हैं, ठीक है? तो ये हम डेटा एनालिसिस कर रहे हैं, बेस्ट कौन सा है। तो इसमें जैसे हम लोग बाद में ग्राफ्स प्लॉट करेंगे, तो उससे हम क्या करेंगे, ग्राफ प्लॉट से क्या होता है, हमको स्टैटिस्टिक देखना है, एनालिटिक्स देखना है कि ग्राफ हमारा और हमारा परफॉर्मेंस इम्प्रूव हो रहा है कि नहीं, या फिर इस बुक का रेटिंग क्या है। हम कुछ देखकर तभी तो हम उस बुक को खरीदते हैं ना, ठीक है? तो ये जो पांडास है इसमें क्या हो रहा है, सारे डेटा को कैसे स्टोर करना है, कहाँ स्टोर करना है, कैसे मैनिपुलेट करना है, कैसे एनालिसिस करना है डेटास को। तो ये चाहे बुक से रिलेटेड डेटास हो, चाहे सब्जेक्ट से रिलेटेड, या फिर कोई कोर्स से रिलेटेड डेटा हो, कोई भी डेटा को लेके हम इससे एनालिसिस करेंगे, ताकि हमारा जो फ्यूचर का जो भी हमारा स्टेप रहेगा वो एकदम परफेक्ट रहे, जो भी हम काम करेंगे वो एकदम परफेक्ट काम, ठीक है? आ गया समझ में? तो ये कहाँ यूज होगा, फाइनेंस में यूज होगा, इकोनॉमिक्स में यूज होगा, स्टैटिस्टिक्स में यूज होगा, एनालिटिक्स में यूज होगा। और इसके फीचर्स क्या क्या हैं, बहुत फास्ट है ये, बहुत एफिशिएंट है, देन टूल्स फॉर लोडिंग डेटा, सॉरी टूल्स फॉर लोडिंग डेटा, ठीक है? डेटास को हम डिफरेंट फाइल फॉर्मेट्स में लोड कर सकते हैं, डेटा अलाइनमेंट हम उसको अरेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से, फिर मिसिंग डेटा को हम हैंडल कर सकते हैं, रीशेपिंग हम अलग अलग टाइप से एक ही टेबल को, सपोज तुम्हारे क्लास का टेबल है, मैं उसको मार्क वाइज देख सकती हूँ, सब्जेक्ट वाइज देख सकती हूँ, रैंक वाइज देख सकती हूँ, उसी एक ही टेबल को अलग अलग तरीके से हम देख सकते हैं, तो इसको रीशेपिंग बोलेंगे, ठीक है? लेबल बेस्ड स्लाइसिंग, इंडेक्सिंग, सबसेटिंग, अलग अलग लेबल के हिसाब से हम स्लाइसिंग कर सकते हैं। मेरे को खाली अगर एक सब्जेक्ट का खाली आईपी का मार्क्स देखना है, तो मैं वहां पे स्लाइसिंग यूज करूंगी, खाली आईपी के मार्क्स को मैं स्लाइस करके निकाल दूंगी। फिर इंडेक्सिंग के लिए क्या होगा कि इंडेक्स वाइज देखना है, मेरे को पर्टिकुलर किसी के मार्क्स को देखना है तो मैं इंडेक्सिंग करके देख सकती हूँ, या फिर सबसेटिंग ऑफ लार्ज डेटा सेट, उसमें से एक सबसेट, एक पार्ट ऑफ द लार्ज डेटा सेट मेरे को देखना है तो वो भी मैं सबसेट निकाल के देख सकती हूँ। नेक्स्ट, कॉलम्स फ्रॉम ए डेटा स्ट्रक्चर कैन बी डिलीटेड और इंसर्टेड, कोई भी एक कॉलम को डिलीट भी कर सकते हो और इंसर्ट भी कर सकते हो। ग्रुप बाय डेटा फॉर एग्रीगेशन एंड ट्रांसफॉर्मेशन, एग्रीगेशन का मतलब होता है समेशन एक साथ करना, या फिर ट्रांसफॉर्मेशन चेंज करना उसको, ठीक है? तो इसमें हम ग्रुप बाय यूज करेंगे। ये सारे के ऊपर एक एक क्वेश्चन आते हैं, कमांड आएगा, क्वेश्चन आएगा, तो इसीलिए हर एक चीज को जब भी पढ़ रहे हो समझ के पढ़ो, क्योंकि ये एग्जाम अभी जो पढ़ रहे हो तुम अप्रैल मंथ में, जाके नेक्स्ट मार्च में या फरवरी में तुम एग्जाम लिखोगे, तब तक तुमको याद रखना है। उसके लिए अगर तुम समझ लोगे एक बार, स्टोरी बना लोगे, कैसे स्टोरी बनाओगे, सपोज मैंने तुमको एक टास्क दिया, क्या टास्क दिया, आफ्टर 12 तुमको क्या बनना है, क्या करना है, कौन से कोर्सेस करने हैं और क्यों करने हैं, ये मैंने आज तुमको एक टास्क दिया। सारे स्टूडेंट्स का क्या टास्क है, 12th के बाद तुम क्लैट का एग्जाम दोगे, तुम बीए करोगे, बीएससी करोगे, बीसीए करोगे, बीबीए करोगे, बीकॉम करोगे, या फिर बीएससी, कोई भी जो भी तुम करना चाह रहे हो। इसमें अलग अलग सब्जेक्ट्स के साथ भी है, जैसे बीएससी कंप्यूटर्स भी होते हैं, बीएससी एमएससी कंप्यूटर्स भी होते हैं, और अलग अलग सब्जेक्ट्स के साथ भी तुम उसके कॉम्बिनेशंस के साथ भी अलग अलग ब्रांचेस हैं। तो क्या करना चाहते हो ये तुम्हारा आज का टास्क है, यूजिंग। अब उसके लिए तुम क्या करोगे, डेटा कलेक्ट करोगे, मैंने क्या पूछा, करना चाहते हो और क्यों। अगर मैं पूछती करना कौन सा, क्या करना चाहते हो, कोई बोलेगा कि मेरे को मेडिकल का एग्जाम देना है, डॉक्टर बनना है,
कोई बोलेगा कि मेरे को बीबीए करना है, कोई बोलेगा कि बीए करना है, ठीक है, तुम अपना अपना बोल दोगे। मैंने क्या पूछा, क्यों? नाउ फॉर दैट व्हाई यू वांट टू डू इट, व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू फाइंड आउट ऑल द एनालिटिक्स। तुमको अब डेटा एनालिसिस करना है, ठीक है। क्यों जब मैं पूछूंगी तब तुम्हारे सबके अलग अलग आंसर्स रहेंगे, मैं भी सैंपल आंसर नहीं बताऊंगी, ठीक है। मैं सुनना चाहती हूँ कि तुम लोग क्या बोलोगे, फिर बाद में मैं बाकी बच्चों के सैंपल आंसर्स को शेयर करूंगी। तो उसके लिए सबसे पहले अब हम लोग एक एक करके शुरू करते हैं कि कैसे बनाना है, कैसे क्रिएट करना है। सबसे पहले तुमको क्या करना है, कमांड प्रॉम्प्ट में जाके पिप इंस्टॉल पांडास करोगे। लेकिन मैं आज जुपिटर यूज कर रही हूँ, जुपिटर में पिप इंस्टॉल पांडास करने की जरूरत नहीं है, वो इनबिल्ट है, ऑटोमेटिक हो जाता है, ठीक है। तो अगर आइडियली तुम यूज कर रहे हो और मोबाइल में ऑलरेडी मैंने इसका वीडियो बना के रखा है, तो मोबाइल में तो डायरेक्टली हो जाता है, तुमने देखा ही होगा 3 lines रहते हैं जो वहां पे क्लिक करने पे लाइब्रेरीज जो है उसमें पांडास डालने से इंस्टॉल हो जाता है। नेक्स्ट, इसमें 3 types ऑफ पांडास हम करने जा रहे हैं, सीरीज, डेटा फ्रेम एंड पैनल। क्वेश्चंस जो है वो खाली सीरीज और डेटा फ्रेम से आएंगे, तो हम सीरीज और डेटा फ्रेम के प्रोग्रामिंग और सारे फंक्शंस को भी करेंगे, ठीक है। तो 3 data structures, अगर एग्जाम में पूछा जाएगा कितने डेटा स्ट्रक्चर्स है, 3 है, सीरीज 1 dimensional है, डेटा फ्रेम 2 dimensional है एंड डिफरेंट डिफरेंट पैनल्स। तो यहाँ पे पांडा सीरीज आ गया। पाइथन इज द बेस्ट सुटेबल एंड वेरी पॉपुलर लैंग्वेज फॉर डेटा एनालिसिस। पांडास इज वन ऑफ दोज पैकेजेस एंड मेक्स इम्पोर्टिंग एंड एनालाइजिंग डेटा मच ईजियर। पांडास बिल्ड्स ऑन पैकेजेस लाइक नमपाई एंड मैटप्लॉटलिब टू गिव यू अ सिंगल कन्वीनियंट प्लेस टू डू मोस्ट ऑफ योर डेटा एनालिसिस एंड विजुअलाइजेशन वर्क। इसी में हम डेटा एनालिसिस के साथ इसके बाद जब मैटप्लॉटलिब ग्राफ प्लॉट करेंगे तो उसमें विजुअलाइजेशन वर्क, डेटा विजुअलाइजेशन यूज करेंगे, दैट इज वी विल प्लॉट आवर ग्राफ्स, इसी में करेंगे। प्रोजेक्ट भी जो तुम्हारा बनेगा सब इसी से शुरू होगा। हाँ, लास्ट ईयर का तुम लिस्ट, डिक्शनरी, मेनू ड्रिवन ये सब लास्ट ईयर का यूज करोगे, लेकिन इस ईयर का सबको कंपलसरी है सीरीज, डेटा फ्रेम के सारे फंक्शंस और कनेक्टिविटी। डेटा फ्रेम के साथ हम MySQL को कनेक्ट करेंगे, पाइपलॉट, ये जो विजुअलाइजेशन ग्राफ्स प्लॉट करेंगे, तो ये कनेक्टिविटी भी हमको करनी। वी कैन एनालाइज डेटा इन पांडास विद सीरीज एंड डेटा फ्रेम। सीरीज इज अ 1 dimensional। अब ये आता है 1 mark का क्वेश्चन MCQ। सीरीज इज अ 1 dimensional array which can hold data of any type, integer, string, float, python objects, etc. ठीक है, तो ये याद रखना, सीरीज 1 dimensional होता है, डेटा फ्रेम 2 dimensional होता है। द एक्सेस लेबल्स आर कलेक्टिवली कॉल्ड इंडेक्स। इंडेक्स से हम उसको अपने आप से, वो बाय डिफॉल्ट भी हो जाता है, तो उससे हम एक्सेस करेंगे। जैसे हम लिस्ट में करते थे वो ऑटोमेटिकली हम इंडेक्स से हम उसको एक्सेस करते थे, यहाँ पे भी ऐसे ही करेंगे। हाउ टू क्रिएट सीरीज, सीरीज को कैसे बनाते हैं। पांडा सीरीज कैन बी क्रिएटेड यूजिंग द फॉलोइंग कंस्ट्रक्ट। ठीक है, तो ये हमारा सिंटैक्स है, पांडास डॉट सीरीज का एस कैपिटल होगा और जो डेटा है इंडेक्स डी टाइप कॉपी, हम अभी आज खाली हम डेटा डालेंगे उसमें। द पैरामीटर्स ऑफ द कंस्ट्रक्टर्स आर एज फॉलोज। ठीक है, डेटा, डेटा टेक्स वेरियस फॉर्म्स लाइक NDArray, लिस्ट, कॉन्स्टेंट्स। इंडेक्स वैल्यूज मस्ट बी यूनिक एंड हैशेबल, इट्स लेंथ इज सेम एज डेटा। Then default is np.arrange and ये arrange होगा and if no index is passed, d type is for data type, if none data type will be inferred, copy data default false होता है। हम लोग ना आज हम लोग d type और copy नहीं use करेंगे, खाली data और index use करेंगे। अब सीरीज बनाना शुरू करना है हमको। हाउ टू क्रिएट सीरीज, हम एरे से बनाएंगे, डिक्शनरी से बनाएंगे, स्केलर वैल्यू और एनी कॉन्स्टेंट से बनाना शुरू करेंगे। ठीक है, सीरीज कैसे क्रिएट किया जाता है। बेसिक सीरीज विच कैन बी क्रिएटेड इज एन एम्प्टी सीरीज।
एम्प्टी सीरीज बनाने के लिए कमांड क्या है, ये इसको लिख लो क्वेश्चन। ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें आएगा क्वेश्चन कि राइट द सिंटैक्स टू क्रिएट एम्प्टी सीरीज, ठीक है। एम्प्टी, ये सारे वन मार्क क्वेश्चंस हैं। यहाँ पे वन मार्क क्वेश्चंस हम लोग लिखते जाते हैं ताकि ठीक है, सीरीज टॉपिक हम कर रहे हैं और उसके कौन कौन से, व्हाट इज सीरीज आएगा पहला क्वेश्चन। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन इज व्हाट इज सीरीज, ठीक है। वन डायमेंशनल होता है, पाइथन लाइब्रेरी है। नेक्स्ट, इसके पांडास के कितने टाइप्स होते हैं, व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स। नेक्स्ट इसमें हाउ टू क्रिएट अ सीरीज और हाउ टू क्रिएट एम्प्टी सीरीज। कैसे क्रिएट करते हैं एम्प्टी सीरीज, सबसे पहले आंसर लिखोगे, क्या लिखोगे आंसर में, सबसे पहले क्या लिखना पड़ता है इसमें, इंपोर्ट पांडास और उसके बाद आई स्मॉल होगा इसमें, ये पूरा स्मॉल लेटर होगा। उसके बाद फिर पांडास डॉट सीरीज का एस कैपिटल होगा और एम्प्टी ब्रैकेट, ठीक है। तो ये तुम्हारा आंसर हो गया, इसमें पूरा स्मॉल लेटर है। सो दिस इज योर आंसर, ठीक है। ये सारे वन मार्क क्वेश्चन आएंगे, हाउ टू क्रिएट एम्प्टी सीरीज। नाउ नेक्स्ट इज वी विल डू द प्रैक्टिकल ऑफ दिस। अब प्रैक्टिकली हम बना के देखेंगे, जब आउटपुट देखोगे, प्रिंट टेस्ट करोगे, अगर क्वेश्चन पेपर में पूछा जाएगा प्रिंट द सीरीज, तो उसमें जो भी तुमने जिस नाम से सेव किया है उसको प्रिंट करा दोगे, तो इसका आउटपुट जो आएगा वो ऐसे आएगा। तो इसको हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक न्यू ओपन करते हैं। अब यहाँ पे सबसे पहले हमको क्या लिखना है, इंपोर्ट पांडास। सेकेंड लाइन क्या करना है, मैंने एक सीरीज बनाया एस नाम से और मैंने यहाँ पे लिखा पांडास डॉट सीरीज और मैंने एम्प्टी ब्रैकेट डाल दी, ये मेरा एम्प्टी सीरीज क्रिएट हो गया। मैंने यहाँ पे प्रिंट टेस्ट किया, ठीक है, तो ये हो गया मेरा कोड। अब इसको रन करा लो, तो यहाँ पे तुम्हारा सीरीज क्रिएट हो गया, लेकिन सीरीज जो है वो एम्प्टी है, कुछ भी नहीं है उसमें, और इसमें डी टाइप फ्लोट 64 दिखा रहा है, ठीक है। हमको डी टाइप अभी लिखना नहीं है, लेकिन सीरीज इज एम्प्टी। नेक्स्ट इज, अब अगर हम सीरीज में वैल्यूज डालेंगे, सपोज मैंने यहाँ पे सीरीज में वैल्यू डाला, तो मैंने इसी को कॉपी पेस्ट कर लिया और मैंने यहाँ सीरीज में मैंने वैल्यूज डाल दिए। अब जब मैं प्रिंट करूंगी इसको, तो ये तुमको कैसे दिख रहा है, एक इंडेक्स अपने से इंडेक्स आ गया 0, 1, 2, 3, ठीक है, ये इंडेक्स हो गया। जैसे लिस्ट हमको हॉरिजॉन्टली दिखता था, ये वर्टिकली दिखेगा, ये वन डायमेंशनल है, लिस्ट की तरह ही है। यहाँ पे हमने जब लिखा है तो भी तुमको दिख रहा है कि ये लिस्ट की तरह लिख रहे हो, और यहाँ पे 1, 2, 3, 4 जो भी डेटा तुम यहाँ पे डालोगे, सपोज यहाँ पे तुम अगर कोई भी दूसरा डेटा भी डालोगे, तो जब इसको रन कराओगे तो वो ये डेटा है तुम्हारा और ये इंडेक्स है। इंडेक्सिंग यहाँ पे ऑटोमेटिकली हो गया, अपने आप से हो गया, ठीक है। तो ऐसे ही जब हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे, तो इस केस में हमारा हाँ, अब हमने क्या किया, सपोज हम यूजर से अगर लिस्ट लेके क्रिएट करते, तो यहाँ पे सपोज इंपोर्ट पांडास एसपीडी आ गया, उसके बाद लिस्ट मैंने यूजर से अगर लिया इवैल करके, जैसे पिछले साल हम लेते थे इवैल इनपुट एंटर द रोल नंबर, और उसके बाद पीडी डॉट सीरीज में मैंने अगर लिस्ट डाल दिया, तो लिस्ट का जो भी यूजर वैल्यू डालेगा ये यूजर फ्रेंडली हो गया। मैंने पिछला जो दिखाया था वो यूजर फ्रेंडली नहीं था, उसने यूजर से नहीं लिया, उसने अपने वैल्यूज डाल दिए, लेकिन यहाँ पे मैंने यूजर से लेके फिर क्रिएट किया।
और इसमें मैंने इंडेक्स भी मेंशन कर दिया कि मेरे को ए बी सी डी चार इंडेक्स देना है, उसका मतलब मेरे को लिस्ट में यहाँ पे वैल्यूज चार ही डालना है। तो मैं यहाँ पे रोल नंबर डाल देती हूँ 1 2 3 4, ये मैंने चार रोल नंबर डाल दिया। जब मैं एंटर करूंगी तो तुमको क्या दिखेगा कि इंडेक्स मैंने एबीसीडी डाला था, तो इंडेक्स उसने एबीसीडी डाल दिया, और डेटा में मैंने रोल नंबर में 1 2 3 4 लिखा तो डेटा उसने 1 2 3 4 डाल दिया। बस इसका आउटपुट कैसे लिखोगे तुम, वर्टिकली लिखोगे, ये दोनों तरीके से आएगा, राइट अ प्रोग्राम लिखने को भी आएगा और राइट द आउटपुट ऑफ द प्रोग्राम लिखने को भी आएगा। तो ये आउटपुट भी लिखना आना चाहिए तुमको और प्रोग्राम भी लिखना आना चाहिए, ठीक है। तो ये हमने लिस्ट से बनाया है, इसमें इंडेक्स चेंज भी कर सकते हो, सपोज स्टूडेंट्स के नेम डालने हैं तो यहाँ पे तुम स्टूडेंट्स के नेम डाल दो और उनके रोल नंबर के साथ वो दिखा देगा।